बच्चों को खांसी जुकाम से राहत दिलाने के लिए आप कुछ आसान और सुरक्षित घरेलू उपाय अपना सकते हैं। खांसी और जुकाम के लिए घरेलू उपाय ये हैं। पहला है शहद और अदरक। इसमें अदरक का रस आधा चम्मच और शहद 1 चम्मच मिलाकर दिन में 2-3 बार बच्चों को दें। यह गले की खराश और खांसी को कम करने में मदद करता है। ध्यान दें, 1 साल से छोटे बच्चे को शहद न दें। दूसरा है हल्दी वाला दूध। 1 गिलास गर्म दूध में चुटकी भर हल्दी डालें और बच्चों को सोने से पहले दें। यह गले को आराम देता है और इम्यूनिटी को बढ़ाता है। तीसरा है तुलसी और अदरक का काढ़ा। इसमें पानी में तुलसी के पत्ते, अदरक और काली मिर्च उबालें। इसे छानकर हल्का ठंडा करें और थोड़ा शहद मिलाकर पिलाएं। यह बंद नाक और खांसी को ठीक करता है। चौथा है सरसों के तेल की मालिश। इसमें सरसों के तेल में लहसुन और अजवाइन को गर्म करें। हल्का गुनगुना करके बच्चे की पीठ, छाती और पैरों के तलवों पर मालिश करें। यह बंद नाक खोलने में और कफ को कम करने में मदद करता है। पांचवा है भाप देना। यह 1 बर्तन में गर्म पानी लें, उसमें थोड़ा सा नमक, नीलगिरी का तेल डाल दें। बच्चे को भाप दें। यह बंद नाक और गले की परेशानी को दूर करता है। छठा है गुड़ और अजवाइन का मिश्रण। इसमें गुड़ और अजवाइन को पानी में उबालकर गुनगुना कर पिलाएं। यह बलगम को निकालने और खांसी को शांत करने में मदद करता है। सातवां है आंवला और शहद। इसमें आंवला का रस और शहद मिलाकर बच्चों को दें। यह इम्यूनिटी बढ़ाने और सर्दी जुकाम से लड़ने में मदद करता है। आठवां है गुनगुने पानी का सेवन। बच्चों को ठंडा पानी देने से बचें। गुनगुने पानी में थोड़ा सा नमक मिलाकर गले की खराश के लिए गरारे करवा सकते हैं। नौवां है हर्बल सूप। गाजर, पालक और अदरक से बना सूप दें। यह गले को आराम देता है और शरीर को गर्म रखता है। 10वां है गुड़ और काली मिर्च को पानी में उबालकर काढ़ा बनाएं और गुनगुना करके बच्चों को पिलाएं। इसमें बच्चों को ठंडी चीज़ें जैसे आइसक्रीम, ठंडा पानी न दें। कमरे को गर्म रखें लेकिन अधिक गर्माहट से भी बचें। बच्चों को पर्याप्त पानी और आराम दें। यदि लक्षण 3-4 दिनों तक बने रहें या बुखार अधिक हो जाए तो डॉक्टर से संपर्क करें। इन उपायों को नियमित रूप से अपनाने से बच्चों को सर्दी जुकाम में आराम मिलेगा।